जैसे कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है ना, वैसे ही कभी कभी कुछ टेस्टी सा खाने के लिए थोड़ा सा मेहनत भी करना पड़ता है। तो चलो थोड़ी मेहनत कर ही लेते हैं। 1 बड़ा चम्मच बारीक कटे हुए लहसुन के साथ मैंने ले लिया है 3 उबले हुए आलू, 1 छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, नमक, क्रिस्पी करने के लिए 2 बड़े चम्मच चावल का आटा, कॉर्नफ्लावर का भी यूज कर सकते हो, और ये आपके ऊपर है कि आपको मटर डालना है कि नहीं। देखो बस इतनी चीज डाला है मैंने और इसे अच्छी तरह से मिला लिया है। अब देखो अगर आपको शेप देने का मेहनत नहीं करना है ना, तो आप मेरी तरह ये ट्रिक का यूज कर सकते हो। फटाफट आपको बस इस तरह लंबे शेप में कर लेना है और फिर हम इसे चाकू से एक साइज में काट लेंगे और गर्मा गर्म तेल में डालकर हम इसे